चांदनी और आप देख रहे हैं नेक्स्ट 9 भोजपुरिया। इन दिनों अगर बात की जाए बिहार की और पूर्वांचल की, तो बता दें आपको कि इन दिनों बिहार में तमाम तरह की खबरें सामने आ रही हैं। बिहार एक ऐसा राज्य है जो अपने माटी के लिए, अपनी खूबसूरत बोली के लिए, अपनी मीठी बोली के लिए, अपने टेस्टी पकवान के लिए, अपने खाना के लिए, अपने त्योहार के लिए और अपने रहन सहन के लिए, अपने संस्कारों के लिए जाना जाता है। बिहार की माटी में वो खूबसूरती है जो कि शायद पूरे देश में ना हो, और बिहार ने पूरी दुनिया को कुछ ऐसे लोग दिए हैं, कुछ ऐसी नामी हस्तियां दिए हैं जो कि इन दिनों हमेशा ही हमें गौरव का एहसास कराती हैं और हमें गर्व होता है कि हम बिहारी हैं। खैर, बात की जाए अगर बिहार से जुड़ी खबरों की, तो बता दें आपको कि इस खास प्रोग्राम बिहार स्पेशल में हम बिहार से जुड़ी कोई एक ऐसी खबर लेकर आते हैं जो कि इन दिनों काफ़ी चर्चे में है और बिहार में काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है। बता दें आपको कि इन दिनों अगर बात की जाए बिहार के तरक्की की, तो बता दें कि बिहार में तरह तरह की योजनाएं लाई जा रही हैं, तरह तरह की योजनाएं लागू की जा रही हैं, लोगों का जीवन और भी सरल बनाने की कोशिश की जा रही है। जगह जगह विकास हो रहा है, जगह जगह एयरपोर्ट, ट्रेन की सुविधाएं दी जा रही हैं, लोगों के रहने के लिए साफ सफाई की सुविधाएं दी जा रही हैं, कई तरह की योजनाएं चलाई जा रही हैं और साथ ही साथ जो ऐसे नुकसान पहुंचाने वाले जनजीवन को नुकसान पहुंचाने वाले जो तत्व हैं उनको खत्म करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन अगर बात की जाए इन दिनों बिहार की, तो इन दिनों अगर लगभग पूरा बिहार आ गया है एक खास बीमारी की चपेट में। जी हाँ, ऐसा कहा जा रहा है कि बिहार में इन दिनों बर्ड फ्लू का खतरा बढ़ता ही जा रहा है और हर कोई, ज़्यादातर पक्षी इस बीमारी की चपेट में आ गए हैं। और जैसा कि आप जानते ही हैं कि कुछ टाइम पहले बिहार के पटना का जू बंद हो गया था। जी हाँ, बिहार के पटना का जू बंद कर दिया गया था और ऐसा कहा जा रहा था कि यहाँ पर बर्ड फ्लू की वजह से दो या तीन मोर कम हो गए, जिस वजह से लोगों ने, वहाँ की जो प्रबंधक है उन्होंने जू को बंद करना ही सही समझा ताकि वहाँ पर और ये बीमारी ना फैले और साथ ही साथ लोग इस खास बीमारी के, इस भयानक बीमारी के चपेट से बच सकें। तो वहीं अब ग्रामीण इलाकों में भी ये बीमारी फैलती ही जा रही है और जगह जगह जो पक्षी हैं वो अपनी जान से हाथ धोते ही जा रहे हैं और साथ ही साथ पक्षियों की संख्या एकदम बहुत ही तेजी से कम हो रही है। तो दोस्तों, चलिए दिखाते हैं आपको इस खास रिपोर्ट में कि क्या कुछ चल रहा है बिहार में बर्ड फ्लू को लेकर और क्या कुछ योजनाएं चलाई जा रही हैं और क्या कुछ कोशिशें कर रही है सरकार इस खास बीमारी पर रोकथाम लगाने के लिए और लोगों को इस भयानक बीमारी से बचाने के लिए। इन दिनों बिहार में बर्ड फ्लू का खतरा बढ़ता ही जा रहा है। बर्ड फ्लू ऐसी बीमारी है जो कि चिड़ियों में होती है और चिड़ियों से वो फैलती जाती है। बता दें आपको कि कुछ टाइम पहले यानी कि नए साल से पहले ही जू यानी पटना का चिड़ियाघर बंद कर दिया गया था और इसलिए बंद किया गया था कि यहाँ पर 2-3 मोरों की संख्या काफी ज्यादा कम हो गई थी और मोरों की संख्या में कमी आने की वजह बर्ड फ्लू बताई जा रही थी। तो वहीं हाल ही में ग्रामीण क्षेत्रों में भी ये बीमारी फैल रही है, ऐसा अंदाजा लगाया जा रहा है। बता दें आपकी जानकारी के लिए कि हाल ही में बिहार के विक्रम क्षेत्र के अंधेरी चौकी में 300 मुर्गियां कम हुई हैं। जी हाँ, बता दें आपको कि और ऐसा कहा जा रहा है कि इस मुर्गी खाना में लगभग 3000 मुर्गियों की संख्या बड़ी तेजी से कम हुई है और इसका वजह भी बर्ड फ्लू को बताया जा रहा है और कहा जा रहा है कि ये बीमारी मुर्गियों में और पक्षियों में फैलती जा रही है और ऐसा कहा जा रहा है कि पूरे बिहार में बीमारी जल्द ही फैल जाएगी अगर इस पर रोक नहीं लगाया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिलहाल ये पूरी तरह से सच्चाई सामने नहीं आई है कि ये बीमारी बर्ड फ्लू है या फिर कुछ और, लेकिन हर कोई ये अंदाजा लगा रहा है कि ये बीमारी बर्ड फ्लू ही हो सकती है क्योंकि जिस तरह से चिड़ियों की और पक्षियों की संख्या में काफ़ी तेजी से गिरावट आ रही है और काफ़ी तेजी से कमी आ रही है, इससे हर कोई अंदाज़ा लगा रहा है कि यहाँ पर इन सभी पक्षियों की संख्या में गिरावट आने की वजह सिर्फ और सिर्फ बर्ड फ्लू है। वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार में जगह जगह पर सैनिटाइजेशन किया जा रहा है और साथ ही साथ दवाइयों का छिड़काव भी किया जा रहा है और साथ ही जहां पर चिड़ियों की संख्याएं कम हो रही है वहां पर खासा दवाइयों का छिड़काव किया जा रहा है
ताकि ये बीमारी और आगे ना बढ़े और जितने पक्षी बचे हैं वो सुरक्षित रहें। तो दोस्तों ये थी कुछ ऐसी खास खबर जो कि इन दिनों बिहार से आ रही है और साथ ही साथ इस बीमारी के चपेट में लगभग बिहार के कई सारे गांव आ रहे हैं और पटना के जू को भी इसीलिए बंद कर दिया गया था। लेकिन अब एक बार फिर से ढेर सारे अनुसंधान किए जा रहे हैं इस बीमारी को लेकर और फिलहाल अभी ये पता नहीं चल पाया है कि ये बर्ड फ्लू है या क्या कुछ, लेकिन अभी फिलहाल जो है तहकीकात चल रही है इस बीमारी के पीछे। लेकिन जिस तरह से पक्षियों की संख्या कम होती जा रही है वाकई चिंता का विषय है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, लेकिन अगली बार फिर होगी मुलाकात किसी ऐसी ही खास खबर को लेकर जो कि इन दिनों बिहार से जुड़ी हुई है और काफी ज्यादा चर्चे में है। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए नेक्स्ट 9 भोजपुरिया।